मेरी पसंदीदा कविताओं की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री अमृता सिन्हा की कुछ प्रेम कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है तुम्हारे लिए। इससे पहले कि दिन कपूर सा उड़ जाए, मैं भेजना चाहती हूं तुम्हें ढेर सारे फूल लाल पलाश के दहकती ऊष्मा लिए, और कुछ फूल टेसू के बासंती रंग में नहाए हुए। इससे पहले कि दिन कपूर सा उड़ जाए, मैं भेजना चाहती हूं तुम्हें, मैं भेजना चाहती हूं तुम्हें ढेर सारे फूल लाल पलाश के दहकती ऊष्मा लिए, और कुछ फूल टेसू के बासंती रंग में नहाए हुए। इससे पहले कि मुझे नींद आ जाए गहरी, सो जाऊं फिर कभी न उठने के लिए। इससे पहले कि मुझे नींद आ जाए गहरी, सो जाऊं फिर कभी न उठने के लिए, मैं चूमना चाहती हूं तुम्हारे सूखे होठों को, पसीने से तरबतर ललाट को, गर्दन की मोटी नीली शिराओं को, जहां पड़े नील निशान को तुम ढक सको अपनी कमीज की कॉलर से। मैं चूमना चाहती हूं तुम्हारे सूखे होठों को, पसीने से तरबतर ललाट को, गर्दन की मोटी नीली शिराओं को, जहां पड़े नील निशान को तुम ढक सको अपनी कमीज की कॉलर से। देखना चाहती हूं करीब से तुम्हारी कमीज की ऊपरी बटन से झांकते हुए, तुम्हारी छाती के खरगोश से नन्हे बालों को देखना चाहती हूं करीब से। देखना चाहती हूं करीब से तुम्हारी कमीज की ऊपरी बटन से झांकते हुए, तुम्हारी छाती के खरगोश से नन्हे बालों को। इससे पहले कि दफन हो जाएं सारी रुमानी बातें, मन की सुरंग में, मन में उबलते हर हर्फ को रखना चाहती हूं एक तश्तरी में। भाप निकलते गर्म मुलायम मोमोज की तरह, जिनकी गर्माहट और चटपटा स्वाद बरकरार रहे हमेशा के लिए हमारी जुबान पर। इससे पहले कि दफन हो जाएं सारी रूमानी बातें, मन की सुरंगों में, मन में उबलते हर हर्फ को रखना चाहती हूं एक तश्तरी में। भाप निकलते गर्म मुलायम मोमोज की तरह, जिनकी गर्माहट और चटपटा स्वाद बरकरार रहे हमेशा के लिए हमारी जुबान पर। गर्म सांसें और देह, गर्म सांसें और देह का अलाव, जहां से गुजरकर मेरे हर जज्बात हो जाएं परिपक्व। गर्म सांसें और देह का अलाव, जहां से गुजरकर मेरे हर जज्बात हो जाएं परिपक्व। इससे पहले कि चीन, कोरिया या पाकिस्तान आमादा हो जाएं दुनिया को मिटाने को, परमाणु बम गिराने को, मैं पूरी शिद्दत से होना चाहती हूं जज्ब तुम्हारे प्यार में। इसके पहले कि चीन, कोरिया और पाकिस्तान आमादा हो जाएं दुनिया मिटाने को, परमाणु बम गिराने को, मैं पूरी शिद्दत से हो जाना चाहती हूं जज्ब तुम्हारे प्यार में। क्योंकि मेरे लिए तुम्हारा प्यार एक अबूला सच है, एक अंतिम सत्य, जीवन का एकमात्र विकल्प। मैं पूरी शिद्दत से हो जाना चाहती हूं जज्ब तुम्हारे प्यार में, क्योंकि मेरे लिए तुम्हारा प्यार एक अबूला सच है, एक अंतिम सत्य, जीवन का एकमात्र विकल्प, एक अंतिम सत्य, जीवन का एकमात्र विकल्प। और अब सुनिए अमृता सिन्हा की एक और कविता। कविता का शीर्षक है विरह मन।
भीड़ हुजूम लोगों का, भीड़ से घिरे तुम, भीड़ हुजूम लोगों का, भीड़ से घिरे तुम, और एकांत की टोह में मुंतजिर मैं, और एकांत की टोह में मुंतजिर मैं, अपनी दुखती पीठ एक उदास दरख्त से टिकाए बड़े बेमन से, उबाऊ दिन की सलाइयों पर बुनने लगी हूं कुछ ख्वाब, और एकांत की टोह में मुंतजिर मैं, अपनी दुखती पीठ एक उदास दरख्त से टिकाए बड़े बेमन से, उबाऊ दिन की सलाइयों पर बुनने लगी हूं कुछ ख्वाब। अतीत को उधेड़ती, भविष्य बुनती, वर्तमान के कंधे पर सर रख करती हूं इंतजार कि कब भीड़ छटे एकांत मिले। अतीत को उधेड़ती, भविष्य बुनती, वर्तमान के कंधे पर सर रख करती हूं इंतजार कि कब भीड़ छटे एकांत मिले। और मिलो तुम मुझसे अपनी उदात्त राग लिए, पूरे आवेग के साथ, हों आलिंगनबद्ध हम, लरसते होठ और गूंगे शब्दों की आड़ में। और मिलो तुम मुझसे, और मिलो तुम मुझसे अपनी उदात्त राग लिए, पूरे आवेग के साथ, हों आलिंगनबद्ध हम, लरसते होठ और गूंगे शब्दों की आड़ में। फूट कर बह निकलूं मैं, फूट कर बह निकलूं मैं, पके घाव की पीव सी, ताकि डूब सको तुम उसकी लिजलिजी मवाद में, और महसूस कर सको मर्म मेरे विरह मन का। फूट कर बह निकलूं मैं, पके घाव की पीव सी, ताकि डूब सको तुम उसकी लिजलिजी मवाद में, और महसूस कर सको मर्म मेरे विरह मन का। सोख सको अपनी गीली पलकों से गिन गिन पीर मेरा, जैसे चुगता है पंछी दाना एक एक। सोख सको अपनी गीली पलकों से गिन गिन पीर मेरा, जैसे चुगता है पंछी दाना एक एक। मेरी कराह पर, मेरी आह पर तुम्हारे प्यार की फूंक, नर्म सेमल की फाहों सी। मेरी कराह पर, मेरी आह पर तुम्हारे प्यार की फूंक, नर्म सेमल की फाहों सी। मखमली मरहम में लिथड़ा पूरा जिस्म, तुम फैलो मेरी देह पर, तुम फैलो मेरी देह पर, पसरते किसी तरल से, चूमते मेरे कानों की लौ को। बरसो तुम सावन की किसी पहली फुहार से, तुम फैलो मेरी देह पर, पसरते किसी तरल से, चूमते मेरे कानों की लौ को। बरसो तुम सावन की किसी पहली फुहार से, निर्बाध बहो तुम, शुष्क पपड़ी पड़े सर्द होठों के कोरों तक। सूखा पड़ा है जो अब तक गहरे शापित कुएं सा। निर्बाध बहो तुम, निर्बाध बहो तुम, शुष्क पपड़ी पड़े सर्द होठों के कोरों तक। सूखा पड़ा है जो अब तक गहरे शापित कुएं सा। धंस जाओ मेरे मन के हरे दलदल में, ताकि ढहती दीवारों से झड़ते स्वप्न ठहर जाएं ठिठक कर। धंस जाओ मेरे मन के हरे दलदल में, ताकि ढहती दीवारों से झड़ते स्वप्न ठहर जाएं ठिठक कर, और बच जाएं पिघलने से वो सारे नमकीन पहाड़ जो उग आए हैं मेरी आंखों के आंगन में।
प्रेम के उगते सूरज के साथ बच जाए पिघलने से वो सारे नमकीन पहाड़ जो उग आए हैं मेरी आंखों के आंगन में। प्रेम के उगते सूरज के साथ कभी खोलूं मैं भी अपने घर की जंगाती खिड़कियों को और सुनूं बाहरी हवा की सुरीली तान, क्योंकि अरसा बीत गया कोई राग डूबी नहीं सुर संध्या के रंग में। कभी खोलूं मैं भी अपने घर की जंगाती खिड़कियां और सुनूं बाहरी हवा की सुरीली तान, क्योंकि अरसा बीत गया कोई राग डूबी नहीं सुर संध्या के रंग में। पर ऐसा तो तब हो जब भीड़ हटे, तम छटे, एकांत मिले, तुम बनो हरे भरे दरख्त और मैं लिपटूं तुमसे लता सी अमर बेल बन। पर ऐसा तो तब हो जब भीड़ छटे, एकांत मिले। पर ऐसा तो तब हो जब भीड़ हटे, तम छटे, एकांत मिले, तुम बनो हरे भरे दरख्त और मैं लिपटूं तुमसे लता सी अमर बेल बन। पर ऐसा तो तब हो जब भीड़ छटे, एकांत मिले। और अब सुनिए अमृता सिन्हा की एक और कविता। कविता का शीर्षक है व्यथा एक नदी की। कहा उसने सुनो तुम तो लुप्त हो सरस्वती की तरह, अंतः सलिला बनी बैठी हो फाल्गुन जैसी। बहो कल कल छल छल, बहो कि खड़ा है कोई युगों से तट पर। हां सही कहा तुमने, अंतः सलिला ही तो हूं मैं, भीतर ही भीतर बहती हूं चुपचाप, बिना आवाज देखती हूं संवेदनहीन। हां सही कहा तुमने, हां सही कहा तुमने, अंतः सलिला ही तो हूं मैं, भीतर ही भीतर बहती हूं चुपचाप, बिना आवाज देखती हूं संवेदनहीन। अपने अतल में अनंत टीस दबाए चुप्पियों को कोख में छुपाए बहती जाती हूं कल कल छल छल। पर कैसे कहूं कि भीगता है मेरा भी मन, अपने भीतर की सुरंगों के साथ मिलकर कपकपाते हुए कई बार। पर कैसे कहूं, पर कैसे कहूं कि भीगता है मेरा भी मन, अपने भीतर के सुरंगों के साथ मिलकर कपकपाते हुए कई बार। नदी पर बने पुल से गुजरते हुए शायद तुमने भी सुना हो मेरी चीखती चुप्पी को, मेरी आर्त पुकार को, या फिर सुना अनसुना कर दिया हो तुमने। नदी पर बने पुल से गुजरते हुए शायद तुमने भी सुना हो मेरी चीखती चुप्पी को, मेरी आर्त पुकार को, या फिर सुना अनसुना कर दिया हो तुमने। हालांकि इस बात का इल्म है मुझे कि मेरे भरोसे का किनारा कच्चा है। हालांकि इस बात का इल्म है मुझे कि मेरे भरोसे का किनारा कच्चा है, कभी टूटकर जुड़ता, कभी जुड़कर टूटता हुआ। बावजूद इसके ढूंढती फिरती हूं उस अनाम छवि को निरंतर अपने लहरों के साथ। हालांकि इस बात का इल्म है मुझे, हालांकि इस बात का इल्म है मुझे कि मेरे भरोसे का किनारा कच्चा है, कभी टूटकर जुड़ता, कभी जुड़कर टूटता हुआ। बावजूद इसके ढूंढती फिरती हूं उस अनाम छवि को निरंतर अपनी लहरों के साथ। बहना तो प्रकृति है मेरी, शायद नियति भी, सो बहती ही जाऊंगी मैं यूं ही तुम्हारी डोह लेती, तुम्हारी खोज में भटकती जो न मिले तो थक हार कर समा जाऊंगी समंदर में। बहना तो प्रकृति है मेरी, शायद नियति भी,
सो बहती ही जाऊंगी मैं यूं ही तुम्हारी टोह लेती, तुम्हारी खोज में भटकती जो न मिले तो थक हार कर समा जाऊंगी समंदर में। समय का चक्र चलेगा फिर एक बार, जो होना होगा बाट देखनी होगी राह, फिर एक बार लेना होगा जन्म, एक और मिलने उस युग पुरुष से जो बसा अंतस्तल में अब भी और शायद खड़ा है किसी तट पर अब भी। समय का चक्र चलेगा फिर एक बार, जो होना होगा बाट देखनी होगी राह, फिर एक बार लेना होगा जन्म, एक और मिलने उस युग पुरुष से जो बसा अंतस्थल में अब भी और शायद खड़ा है किसी तट पर अब भी, शायद खड़ा है किसी तट पर अब भी। और अब सुनिए अमृता सिन्हा की एक और कविता। कविता का शीर्षक है दरकना मन का। आज अनायास ही मन के आसपास तलखियों की ढेरों टिड्डियां उड़ने लगी। बेरोक टोक नीला आसमान बजबजा सा गया टिड्डियों से। आज अनायास ही मन के आसपास तलखियों की ढेरों टिड्डियां उड़ने लगी। बेरोक टोक नीला आसमान बजबजा आया टिड्डियों से। दस्तक देने लगी कुछ मखमली यादें, कुछ पल रीते रीते से। याद हो शायद तुम्हें भी प्यार का वो मंजर कि तुम्हारी उंगलियों को थामे रेत पर देर तक चलना, चलते जाना क्षितिज के उस पार, चांद तारों की सीध में बंधी बल्लियों और बादलों का सहारा लिए कांपती थरथराती देह। याद हो शायद तुम्हें भी प्यार का वो मंजर कि तुम्हारी उंगलियों को थामे रेत पर देर तक चलना, चलते जाना क्षितिज के उस पार, चांद तारों की सीध में बंधी बल्लियों और बादलों का सहारा लिए कांपती थरथराती देह। तब तुम्हारी दृढ़ मजबूत बाहें का मुझे सहेज लेना इतनी ही सहजता से। तब तुम्हारी दृढ़ मजबूत बाहों का सहेज लेना मुझे इतनी सहजता से। और तारों की पतली पगडंडी पर बेलौस चलते हम दोनों, जैसे कोई नटी बड़ी कुशलता से तय करते फासला इस छोर से उस छोर, पूरे तारतम्यता के साथ। जैसे कोई नटी बड़ी कुशलता से तय करती फासला इस छोर से उस छोर तक, पूरे तारतम्यता के साथ। वो अनछुए पल फूलों की सुगंध लिए रात के समुंदर में, चांद घुल सा जाता और मैं तुम्हारी बाहों में पिघलती जाती। वो अनछुए पल फूलों की सुगंध लिए रात के समुंदर में, चांद घुल सा जाता और मैं तुम्हारी बाहों में पिघलती जाती। समय के अंतराल में हमने कितनी दूरियां तय कर ली। अब तो नदी भी उस करवट लिए सोती है, छतें दीवारों से मुंह फेर लिया करती है। समय के अंतराल में हमने कितनी दूरियां तय कर ली। अब तो नदी भी उस करवट लिए सोती है, छतें दीवारों से मुंह फेर लिया करती है। अब चांद रात में घुलता नहीं, अजनबी सा कटा कटा रहता है। अब चांद रात में घुलता नहीं, अजनबी सा कटा कटा रहा करता है। चांदनी भी रूठी रूठी फिरा करती है।
अब तो प्रेम की तितलियां भी तल्ख तुर्श टिड्डियों में तब्दील हो चली हैं। अब तो प्रेम की तितलियां भी तल्ख तुर्श टिड्डियों में तब्दील हो चली हैं। अब चांद रात में खुलता नहीं, अजनबी सा कटा कटा रहा करता है। चांदनी भी रूठी रूठी फिरा करती है, चांदनी भी रूठी रूठी फिरा करती है। और अब सुनिए अमृता सिन्हा की एक और कविता। कविता का शीर्षक है यादें मीठी मीठी सी। एक संवाद चिर मौन के बाद कितना कुछ अप्रत्याशित था। एक संवाद चिर मौन के बाद कितना कुछ अप्रत्याशित था। हरी कोपड़ों पर टिका सुनहरी धूप सा, कितना कुछ अप्रत्याशित था। हरी कोपड़ों पर टिका सुनहरी धूप सा, आकाश के विस्तार सा मन में फूटते इंद्रधनुषी शब्द सा। आकाश के विस्तार सा मन में फूटते इंद्रधनुषी शब्द सा। लहरों पर तिरती मेरी बेसाख्ता बेलौस हंसी। लहरों पर तिरती मेरी बेसाख्ता बेलौस हंसी। ज़ेहन में दूर तलक पसरी फूलों सी स्निग्धता। समंदर में झलकता चांद का अक्स। ज़ेहन में दूर तलक पसरी फूलों सी स्निग्धता। समंदर में झलकता चांद का अक्स। साफ शफाक उजला कच्चे दूध से धुला। काश भर पाती अपनी अंजुरी में मुट्ठी भर चांदनी। रोक पाती उन इंद्रधनुषी ख्यालों को खिड़की पर पालथी मारे। रंगीन ख्वाबों को रोक पाती उन इंद्रधनुषी ख्यालों को खिड़की पर पालथी मारे। रंगीन ख्वाबों को और घास की नोक पर ठहरी सुबह की ओस में उभरते तुम्हारे बिंब को रोक पाती उन इंद्रधनुषी ख्यालों को। पर कहां रोक पाई, पर कहां रोक पाई। पिघल गए सारे क्षण बर्फ के मानिंद। रह गई सिर्फ यादें स्मृतियां तुम्हारे संवाद की, तुम्हारे आवाज की। पर कहां रोक पाई। पिघल गए सारे क्षण बर्फ के मानिंद। रह गई सिर्फ यादें स्मृतियां तुम्हारे संवाद की, तुम्हारे आवाज की।